जनरल कोच में सफर करने वाले हर व्यक्ति को पता होना चाहिए इस नियम के बारे में। अगर आप किसी भी ट्रेन के जनरल कोच में सफर करते हैं और रेलवे स्टेशन के टिकट काउंटर से जनरल टिकट खरीदते हैं तो आपको रेलवे के इस नियम के बारे में जरूर पता होना चाहिए। ट्रेन के जनरल कोच में सफर करने वाले यात्रियों को इस नियम के बारे में पता नहीं होता है और उन्हें जुर्माना देना पड़ता है। तो चलिए आइए जानते हैं रेलवे के उस नियम के बारे में। दोस्तों देखिए, दरअसल भारतीय रेलवे के नियम के अनुसार अगर आपको किसी भी ट्रेन के जनरल कोच से 199 किलोमीटर तक की यात्रा करनी है तो आपको जनरल टिकट खरीदने के बाद 3 घंटे के अंदर ही ट्रेन पकड़नी होगी। अगर आप 3 घंटे के बाद उस जनरल टिकट से किसी भी ट्रेन के जनरल कोच में सफर करते वक्त पकड़े जाते हैं तो आपको जुर्माना भी देना पड़ सकता है।